और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए कुक विद पैशन को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आज हम छैना मुर्गी बनाएंगे। उसके लिए हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर 2 कप मैंने चीनी ली है और उसके साथ साथ 200 ग्राम पनीर है जिसको मैंने देखिए डाइस में कट कर लिया है। और उसके साथ साथ हम इसमें रोज़ एसेंस या फिर आप रोज़ वाटर दोनों में से किसी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इन्हीं चीज़ों से हम छैना मुर्गी बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक नॉन स्टिक की कढ़ाई ले ली है। सबसे पहले हम चीनी को इसमें मेल्ट करेंगे। सबसे पहले हम इसमें चीनी ऐड कर लेंगे और इसके साथ साथ दोस्तों हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे या फिर इतना पानी कि हमारी तो दोस्तों चीनी में हमने पानी आधा कप ऐड कर लिया है। इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो चीनी है वो मेल्ट हो सके। इसकी दोस्तों हमें एक तार की चाशनी तैयार करनी है। दोस्तों आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से घुल भी चुकी है और काफ़ी हद तक पक भी चुकी है। अब हम इसको चेक करेंगे कि हमारी जो चाशनी है वो एक तार की तैयार है या नहीं। उसके लिए दोस्तों हम इसके 1-2 ड्रॉप जो है वो किसी बर्तन में डालेंगे। इसको हल्का सा हम ठंडा होने देंगे अभी और फिर हम इसको चेक करेंगे। इस तरह से 2 हाथों में ले करके हम चेक करेंगे कि तार जो है वो बननी शुरू हुई है या नहीं। तो ये हल्की हल्की तार जो है वो बननी शुरू हो चुकी है। इसको अभी हम 1 मिनट और पका लेंगे ताकि जो तार है वो पक्की सी हो जाए। तो लगभग दोस्तों 1 मिनट और हो चुका है और जो हमारी चाशनी है उम्मीद है वो तैयार हो चुकी होगी। इसका 1 ड्रॉप हम डाल करके यहाँ देख लेते हैं, थोड़ा ठंडा करेंगे। तो देख सकते हैं इसकी 1 तार की चाशनी दोस्तों बननी तैयार है। तो हमारी चाशनी जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें जो पनीर के हमने डाइस काट के रखे थे वो ऐड कर देंगे और इसको हम लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे जब तक कि हमारी चाशनी जो है वो जमने की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाती। इसको हम लगातार चलाएंगे ताकि जो चीनी की कोटिंग है वो पनीर पर एक साथ एक जैसी चढ़े। तो अब देखिए दोस्तों जो चाशनी है काफ़ी हद तक गाढ़ी हो चुकी है और इसका मॉइस्चर जो है काफ़ी हद तक उड़ चुका है। आप देखिए ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट नहीं रही, बिल्कुल अब धुंधली सी हो चुकी है। ये अब काफ़ी हद तक जमने की कंसिस्टेंसी में आ चुकी है। इसको अभी हम 1-2 मिनट और चलाते हुए पकाएंगे, फिर हम इसको फ्लेम बंद करके ऐसे ही ठंडा करेंगे। लगातार चलाएंगे ताकि जो चीनी की कोटिंग है वो पूरे पनीर पर एक साथ चढ़े। तो आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक ये सूख चुकी है हमारी चाशनी। अब ये बहुत गाढ़ी है और जमने की कंसिस्टेंसी में आ चुकी है। तो इस स्टेज पर दोस्तों हम जो है फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको एक वायर रैक पर हम नीचे उतार लेंगे। तो इसको अभी हम एक वायर रैक पर यहाँ उतार लेते हैं और लगातार चलाएंगे और इस स्टेज पर दोस्तों हम इसमें जो है वो रोज़ एसेंस ऐड करेंगे। दोस्तों अब हम इसको लगातार चलाते हुए ठंडा करेंगे ताकि जो चीनी की कोटिंग है इस पर अच्छे से चढ़ सके। इस तरह से हम इसको लगातार चलाते रहेंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। हैं दोस्तों चीनी काफ़ी ठंडी हो चुकी है और चीनी की कंसिस्टेंसी में आ चुकी है। इसी तरह से इसको हम थोड़ी देर और चलाएंगे और इसी तरह से ठंडा करेंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से जम जाए, सूख जाए और जो छैना मुर्गी है वो आपस में जुड़े नहीं। बहुत हल्के हाथ से हम कड़छी को हिलाएंगे ताकि जो पनीर है वो भी टूटे ना।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये काफ़ी हद तक ठंडे हो चुके हैं और जम भी चुकी है हमारी जो चीनी है। तो इसको हम अब जो हमारे इनको हम निकाल देंगे एक बाउल में। चीनी को छोड़ करके हम बाकियों को जो है वो निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने सारी चना मुर्की निकाल ली है दोस्तों। और ये जो चीनी बच गई है इसको हम दोबारा यूज़ कर सकते हैं, चाय में, दूध में, या फिर दोबारा चना मुर्की बनाने में भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको हम अलग रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी परफेक्ट चना मुर्की बन करके बिल्कुल तैयार है। चीनी की कोटिंग इस पर बहुत अच्छे से चढ़ी है और अंदर से बहुत ही मॉइस्ट और टेस्टी है। तो आप इसको एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें और मेरे साथ अपने अनुभव शेयर करें कि आपको मेरी आज की ये रेसिपी किस तरह की लगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।